दोस्तों, होलिका दहन हिंदू धर्म का एक प्रमुख त्योहार है जिसे होली से एक दिन पहले फाल्गुन पूर्णिमा की रात को मनाया जाता है। ये बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक है। पौराणिक कथा के अनुसार भक्त प्रहलाद को मारने के लिए उसकी बुआ होलिका, जो आग में न जलने का वरदान प्राप्त थी, उसे लेकर आग में बैठी। लेकिन भगवान विष्णु की कृपा से प्रहलाद सुरक्षित बच गए और होलिका जलकर भस्म हो गई। इस दिन लोग लकड़ियां, उपले और कचरा जलाकर होलिका दहन करते हैं और सुख समृद्धि की कामना करते हैं। दोस्तों, हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट जरूर